फ्रेंड, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ स्वस्थ और मस्त होंगे। तो फ्रेंड, वैसे भी सर्दियों का मौसम आ गया है, तो सर्दी खांसी हर किसी भाई बहन को किसी न किसी घर में तो ज़रूरी होगा। तो आप भी नहीं चाहते कि बार बार जाएं हम दवा लेने, सिरप लेने। बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं सिरप पी पी के। तो आपको क्यों ना घर में ही छोटा सा नुस्खा तैयार कर लेना है, आप उसी को ट्राई कर लें। तो चलिए, हम आपके लिए एक छोटा सा नुस्खा लेकर हाजिर हैं। और आपको क्या करना है, बस काढ़ा बनाना है। काढ़ा बनाकर आप सिर्फ दिन में 2 बार पिए और आप देखेंगे कि दूसरे दिन से आपका सर्दी और जुकाम कहाँ छू मंतर हो गया, आपको खुद नहीं पता चलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, हमें काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले 1 गिलास या 1.5 गिलास कितना पानी ले लेना है। उसके बाद हमें गैस को जला लेना है। अभी पानी को गर्म होने दें। उसके बाद हमें ले लेना है तुलसी की पत्ती, इसमें डाल दें। और ये हरी चाय पत्ती है, आप इसको भी डाल दें। और एक टुकड़ा गुड़, देसी गुड़ लेना फ्रेंड, एक टुकड़ा गुड़ डाल दें। और एक दालचीनी, 1 से 2 इलायची, और ये है काली मिर्च और लौंग, इन दोनों को कूट कर डालें। देखिए फ्रेंड, हमने ये काली मिर्च और लौंग को कूट लिया है। अब इसमें डाल दें और इसको इतना उबालना है कि इसका पानी आधा हो जाए। देखिए फ्रेंड, ये काढ़ा आधा हो चुका है। अब इसको क्या करना है, गैस को बंद कर देना है और इसको निकाल लेना है। ये देखिए फ्रेंड, अब आप इसको सुबह और शाम पिए। फ्रेंड, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।